हेलो दोस्तों, नमस्कार। अभी सर्दी का मौसम चल रहा है जिसमें सूखी खांसी बहुत तकलीफ है, जिसको मारवाड़ी में कुत्ता खांसी जिसको बोलते हैं। तो उसके अंदर एक देसी फार्मूला, आपको सिर्फ एक सीटा मिश्री की इतनी सी डली लेनी है। उसको तवे पे सेक करके रात को सोते समय उसको चबा के खा लो। रात भर पानी नहीं पीना, रजाई ओढ़ के सो जाओ, सुबह तक तैयार है। उस पर ठंडा पानी नहीं पीना है। ध्यान रखना, ज़्यादा नहीं ले, इतनी सी, क्योंकि वो गर्म बहुत होती है। इसलिए आप उसको छोटी डली लेके 2-3 दिन वो करो, आपकी खांसी चली जाएगी।